Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I am Sanya. I study at Przeworski Research Medical University, Russia. So in today's video, I am going to mention 5 such points which you should know before you come here to study in Russia. So let's start with the video. So point number 1 is about the climate. So as you know, Russia is one of the coldest country in the world. Yahan pe almost 5 to 6 months tak snow rehta hai. Like it starts from the month of November and till the end of maybe March or the starting of April, snow is there. So you need to make sure कि आप गर्म कपड़े ज़्यादा से ज़्यादा आपके साथ कैरी करें, like the thermal, socks, gloves, jackets and everything. And one more point I want to mention here कि जो snow boots रहते हैं and जो jackets रहते हैं, preferably you should buy it from Russia because India में वैसे jackets and snow boots नहीं मिलते जैसे यहाँ पर मिलते हैं जो यहाँ के ठंड के लिए बने हैं. So I will suggest you कि वो जो jackets and जो snow boots हैं वो आप यहाँ पर आके खरीदें because Russia में almost minus में ही temperature रहता है विंटर्स में. लाइक जब मैं फर्स्ट ईयर में थी तब वहाँ पे विंटर्स में -35 तक टेम्परेचर गया था एंड बिकॉज ऑफ दोज जैकेट्स जो हमने वहाँ पे लिए थे इतना कोई प्रॉब्लम हमें फेस नहीं करना पड़ा. सो यू कैन बाय जैकेट्स एंड स्नो बूट्स फ्रॉम देयर. और हॉस्टल में और यूनिवर्सिटी बिल्डिंग्स में हीटर्स रहते हैं सो वहाँ पे तो कुछ भी ठंड आपको महसूस नहीं होती. इट्स जस्ट लाइक नॉर्मल रूम टेम्परेचर. एंड सिर्फ बाहर आप जब जाते हो घूमने या फिर आप जब ट्रैवल करते हो एट दैट टाइम आपको थोड़ी ठंड लग सकती है बट with those jackets and boots you won't face any problem. So yeah, that's the first point. So in the second point I would like to talk about the university. आप जो भी university choose करें make sure कि वो university for all 6 years वो आपको English language में पढ़ाए because in Russia there are 2 types of universities. One is the bilingual university जहाँ पे कुछ time के लिए English में पढ़ाया जाता है and after that Russian language में पढ़ाया जाता है which is not convenient for us. So make sure कि for all 6 years your university is teaching you in English language. इवन दो हमें रशियन पढ़ाया जाता है वहाँ पे एज अ सब्जेक्ट बट इट्स नॉट कन्वीनियंट फॉर अस टू लर्न ऑल द सब्जेक्ट्स ऑफ MBBS इन रशियन लैंग्वेज. सो जस्ट दिस पॉइंट यू नीड टू कीप इन योर माइंड वाइल सिलेक्टिंग योर यूनिवर्सिटी. एंड वन मोर थिंग अबाउट यूनिवर्सिटी इज़ दैट यहाँ पे 100% अटेंडेंस लगता है. जैसे इंडिया में 75 या फिर 80% अटेंडेंस का रूल है वैसे यहाँ पे 100% अटेंडेंस का रूल है बिकॉज ऑफ विच आपको सारे लेक्चर्स अटेंड करने पड़ते हैं. एंड अगर अनफॉर्चुनेटली आपकी तबीयत ख़राब है या कुछ अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसिस की वजह से आप लेक्चर्स मिस करते हो सो यू नीड टू रिप्लेस दोज लेक्चर. अगर आपने वो लेक्चर्स रिप्लेस नहीं किए सो यू वोंट बी एबल टू अपियर फॉर द लास्ट एग्जाम द फाइनल एग्जाम और द क्रेडिट टेस्ट. सो यू नीड टू मेक श्योर कि आप सारे लेक्चर्स अटेंड करें. So the third point is about expenses. So for 1 month 10 to 12,000 rubles are sufficient for you. आपकी जो भी groceries हो या फिर आप bus से travel करेंगे so उसके tickets and then phone recharge and everything आपको 10 to 12,000 enough होता है for a month. Now that totally depends upon you कि आप कितना expend कर रहे हो. It can be less than 10,000 or it can be even more than 10,000. It totally depends on you. And जो transaction करेंगे उसके लिए from India you need to bring dollars. Like you can bring cash in the form of dollar or ruble. मैं तो preferably आपको बोलूँगी कि आप dollars लेके जाएँ and वहाँ पर जो banks होते हैं वहाँ पर you can just go and exchange the dollars into the rubles. Because of some sanctions अभी भी वहाँ पर transaction like bank transaction start नहीं हुए हैं so you need to do all the transaction in the form of cash. And one more point I want to mention here कि जो आप currency exchange करके जाएँगे like जो आप rupees से dollar या फिर rupees से ruble ले वो आप एयरपोर्ट पे ना एक्सचेंज करवाएं क्योंकि वहाँ पे आपको रेट बहुत कम मिलेगा एंड दैट विल बी अ लॉस फॉर यू. सो जस्ट कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड. सो नाउ द फोर्थ पॉइंट इज़ अबाउट फूड. सो बेसिकली वहाँ पे इंडियन मेस ऐसे कुछ अवेलेबल नहीं है. लाइक कुछ यूनिवर्सिटीज़ में इंडियन मेस हो सकता है लेकिन हमारे यूनिवर्सिटी में तो एटलीस्ट ऐसे कुछ नहीं है इंडियन मेस का फैसिलिटी अवेलेबल. सो वी कुक फॉर आर सेल्व्स. वी नीड टू टेक ऑल द स्पाइसेस एंड ऑल द यूटेंसिल्स सब कुछ आपको इंडिया से कैरी करना पड़ता है. ऐसे कुछ नहीं आप वहाँ पर जाके भी खरीद सकते हो जो यूटेंसिल्स है बट वहाँ पर रेट बहुत ज़्यादा हाई है. सो ट्राई टू बाय ऑल द यूटेंसिल्स एंड कैरी इट फ्रॉम योर इटसेल्फ. एंड मेनली एक पॉइंट यहाँ पर मेरे को मैंशन करना है कि आप कुकर जो होता है प्रेशर कुकर वो आपको इंडिया से ही लेके जाना है बिकॉज रशिया में प्रेशर कुकर्स नहीं मिलते हैं. सो मेक श्योर कि आप एटलीस्ट एक बड़ा कुकर लेके जाए बिकॉज इनिशियली ऐसे ही हुआ. मैं सिर्फ एक छोटा कुकर लेके गई थी लाइक 1 लीटर का अराउंड
क्योंकि मुझे लगा कि आई विल जस्ट कुक फॉर माई सेल्फ एंड माई रूममेट, लेकिन वहाँ पे जाके हम चार फ्रेंड्स का ग्रुप बना और वो छोटा कुकर हमारे लिए सफिशिएंट नहीं था. सो नाउ अभी मैं सेकेंड ईयर में जब जाने वाली हूँ, वी आर गोइंग टू बाय अ 5 लीटर बिग कुकर फॉर ऑल ऑफ अस. सो आप भी वही पॉइंट अपने दिमाग में रखे, टेक अ बिग कुकर क्योंकि इट विल बी रियली हेल्पफुल फॉर यू. इवन दो आपका बड़ा ग्रुप नहीं बना वहाँ पे फ्रेंड्स का, तो भी यू नो ऑन सेफर साइड जस्ट कीप अ बिग प्रेशर कुकर विथ यू. सो या दैट पॉइंट आई वॉन्टेड टू मैंशन. एंड इंडियन स्पाइसेस जो है लाइक ऑल आपके घर के मसाले, टर्मरिक पाउडर एंड ऑल दो स्पाइसेस, वो सब कुछ भी आपको इंडिया से कैरी करना है, लाइक ऑल द होल स्पाइसेस एज वेल. वहाँ पर कुछ अवेलेबल नहीं है, सो यू नीड टू कैरी इट फ्रॉम हियर. सो लगेज पैकिंग के रिलेटेड भी मैंने एक वीडियो बनाई थी, आई हैव पोस्टेड इट लास्ट ईयर, सो यू कैन जस्ट गो एंड टेक सम हेल्प फ्रॉम देयर. एंड वन मोर थिंग, जो ड्रिंकिंग वाटर है वहाँ पे आपको ड्रिंकिंग वाटर खरीदना पड़ता है, लाइक बड़े बड़े कैंस होते हैं 20 लीटर्स के, यू नीड टू बाय दैट. जो किचन और बाथरूम में पानी होता है उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, दैट इज़ अवेलेबल 24/7, बट ड्रिंकिंग वाटर इज नॉट, सो यू हैव टू बाय दैट फॉर योरसेल्फ. ओके, सो द लास्ट पॉइंट इज अबाउट लैंग्वेज. सो येस, रशियंस कांट स्पीक इंग्लिश, मोस्ट ऑफ द रशियंस एक्चुअली. जो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर्स वगैरह हैं उनको आती है इंग्लिश लैंग्वेज, वी कैन कम्युनिकेट विद देम इन इंग्लिश, बट जो लोकल पीपल है, आप मार्केट में जाएंगे, बस में जाएंगे, आप कहीं पर भी जाएंगे, मॉल्स में, शॉपिंग मार्केट, एवरीथिंग, वहाँ पर लोगों को इंग्लिश नहीं आती है. सो यू नीड टू लर्न रशियन देयर. येस, वहाँ पे आपको थर्ड ईयर तक यूनिवर्सिटी में रशियन लैंग्वेज सिखाई जाती है, बट इनिशियल डेज में इवन मुझे और मेरे फ्रेंड्स को भी बहुत डिफ़िकल्टी हुई थी रशियन से कम्युनिकेट करने में, शॉप्स में या फिर मॉल्स में. इनिशियली हम लोग ट्रांसलेटर यूज़ करते थे, लेकिन अभी धीरे धीरे वी आर नॉट वेरी फ्लुएंट, बट येस वी कैन स्पीक विद देम, हम लोग को समझ में आता है, वी कैन कम्युनिकेट विद देम. सो जाने से पहले मैंने एक महीने पहले ही मैंने यूट्यूब से थोड़ा सा रशियन सीखना स्टार्ट किया था. यू कैन ऑल्सो ट्राई दैट टू जस्ट बेसिक कुछ वर्ड्स आपको पता हो, इसीलिए अगर आपने नहीं किया तो भी दैट्स कम्प्लीटली फाइन, आप वहाँ पर जाके तो आपको यूनिवर्सिटी में सीखना ही पड़ता है. सो दैट वॉज अ थिंग आई वॉन्ट टू टेल, दैट यू हैव टू लर्न रशियन ईदर योर और वहाँ पर जाके यूनिवर्सिटी में पढ़ना पड़ता है, सो दैट यू कैन कम्युनिकेट विद ऑल द लोकल पीपल्स प्रॉपरली. एंड येस, दैट्स इट फॉर दिस वीडियो. ये थे 5 पॉइंट्स जो मुझे आपको बताने थे, एंड आई होप यू लाइक दिस वीडियो. अगर आपके कोई और क्वेश्चंस हो सो लेट मी नो डाउन इन द कमेंट सेक्शन. बहुत जल्दी मैं Q&A वीडियो बनाने वाली हूँ, सो आई विल आंसर दोज क्वेश्चन इन दैट वीडियो. ओके देन, आई विल मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन, बाय बाय.